अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो जनाब आज एक न्यू ब्लॉग के साथ आपके साथ शेयर करेंगे। तो जनाब आज का मौसम थोड़ा ख़राब है, हमने बाहर जाना था, प्लान बनाया हुआ था दोस्तों ने, तो बाहर आज मौसम काफ़ी ख़राब है तो उसकी वजह से हमें चेंज करना पड़ा है। तो अभी हम इधर अपने घर में ही बना रहे हैं जनाब। तो आए चलते हैं, आज पूछते हैं उनसे कि आज का उनका मेन्यू क्या है। हाँ जी दोस्तों, जैसा कि आपको बताया है जनाब, अभी ये हमारे दोस्त लगे हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, कैसे हो जनाब साहब? सर आज आपका मेन्यू क्या है? जनाब असी आज नाम वाइट कढ़ाई बनाने लगे हैं, चिकन वाइट कढ़ाई जी जी। वो नाल दोस्तों को दसांगे भी है किस तरह बनाई दी है, ते सब भरावां ने बना के ट्राई भी करनी है। ठीक है। अज असी वाइट कढ़ाई बनाने लगे हैं, आ जाओ शुरू करें। हाँ जी दोस्तों, अभी आपके साथ रेसिपी शेयर करेंगे भाई। हाँ जी भाई। अच्छा जी, हमारे पास है 2 kg है जो है कि चिकन जी। तो अभी जो है कि सिर्फ ऑयल डाला हुआ है, ठीक है, और इसमें जो है कि अभी चिकन डालेंगे, ठीक है। तो अभी इसके अलावा इसमें ये रेसिपी इस्तेमाल होगी। अभी जो है कि चिकन डाल के, ठीक है, तो इसको फ्राई करना है, ठीक है। उसके बाद जो है कि वो दूसरी चीज़ें डालेंगे, वो साथ साथ आपसे मैं शेयर करूँगा। हाँ जी दोस्तों, अभी आपके साथ जनाब रेसिपी शेयर करते हैं। हाँ जी भाई, भाई बताएं आप क्या क्या इस्तेमाल कर रहे हैं? अच्छा जी, अभी जो है कि इधर आके करें दिखाएं। अभी जो है कि फ्राई हो गया है चिकन, ठीक है। अभी इसमें डालना है लहसुन अदरक प्याज, ठीक है। और अगर आप ग्रेवी नहीं रखना चाहते और इसमें जो है कि प्याज डालने की ज़रूरत नहीं, उससे अलावा भी बन सकती है, ठीक है। ये अगर ग्रेवी रखनी है तो फिर आपने डालना है प्याज है, ठीक है। हमें ज़रूरत है ग्रेवी की, और तो हम इसलिए जो है कि डाल रहे हैं। जो है कि आधा गिलास पानी इसमें अब ऐड करना है, ठीक है। अच्छा जी, अभी जो है कि इसमें चीज़ें ऐड कर दी हैं, ठीक है। तो अभी इसको 5 मिनट के लिए भूनना है, ठीक है। उसके बाद जो है कि बाकी चीज़ें जो मसाला वगैरह है वो डालेंगे, वो भी आपसे शेयर करेंगे साथ साथ। अच्छा जी, अभी जो है कि घर में आज जो है कि हांडी बना रहे हैं। वैसे तो हमारा प्रोग्राम बाहर था और मौसम ख़राब है, बारिश बनी हुई थी, क्योंकि बाहर ज़्यादा पसंद करते हैं लोग जो है कि, तो आज उधर नहीं जाने हुआ, तो आज घर लगे हुए हैं। तो इतने अच्छे अच्छे हम व्लॉग बनाते हैं, ठीक है। तो आप जो है कि लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी किया करें, क्योंकि आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो इसीलिए जो है कि जब बनाएंगे हम तो आपको उसका जो है कि मैसेज आएगा, नोटिफिकेशन, जो अगला व्लॉग लगाएंगे, ठीक है। ये आपने ज़रूर जो है कि आगे शेयर भी करना है, ठीक है। तो अभी जो है कि साथ साथ कढ़ाई तैयार हो रही है, अभी जब मसाले वगैरह डालते हैं तो आपसे शेयर करते हैं। हाँ जी चाचू जी, अस्सलाम वालेकुम। तुसी इधर लेट क्यों आए हो? किधर रहे हो साहब? कितनी देर हो गई है थानू इंतजार कर रहे हैं जनाब। ਉਹ ਯਾਰ ਮੈਂ ਘਰ ਆ ਘਰੋਂ ਆਇਆ ਮੈਂ तो घरों सारी ਤੁਹਾਡੇ ਘਰੋਂ ਆਉਂਦੇ 2 ਘੰਟੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਾ। ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੀ ਨਾ नमाज ਪੜ੍ਹਨੀ वालेकुम सलाम। एक और आया ਇਹਨੂੰ ਪੁੱਛੇ ਲੇਟ ਕਿਉਂ ਆਇਆ ਮੈਂ दूसरी सारी दसो तुसी लेट क्यों आ रहे चाचा जी मैं डंगर रोड ते गया फट के बंद हो? तो फिर लेट हो गए। ਤੇ ਮੈਂ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਗਿਆ ਫਾਟਕ ਬੰਦਾ, ਮੈਂ ਉੱਪਰ ਦੀ ਟਪਾ ਲੈਂਦਾ ਟ੍ਰੇਨ ਦੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਨਿਕਲ ਆਇਆ। ਤੂੰ ਕਿਸ ਨਾਲ ਲੈ ये ਰਿਹਾ? नहीं हो सकता, कितना हो सकता? ਲਓ 500 ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਲਾਓ। ना जी 500 रुपए। ਹਾਂ 500 रुपया लो। चाचा जी मैं गया फाटक बांधा, मैं ऊपर दी गुजार रहा रक्षा, ਉਹ पुला बना ऊपर दी गुजार रहा ਬਣੇ ਯਾਰ और नहीं चाचा जी ऐसा नहीं हो ही नहीं सकता। पुले ऊपर दी लाग गया ट्रेन ठीक हो। हां जी। अगर मैं आ गया, अगर मेरी कार ना रेस लग गई अच्छा जी हां, फिर देख के मैं कार को जीत गया। ये नहीं हो सकता। हो सकता है मैं लाओ 500 लगी लो। चलो 500 चलो। चाचा जी मैं निकले
कार वाले रंजित है अच्छा मैं रेस दी है मैं जनाब तेज होया ਹੁਣ ਕਾਰ ਉਹ ਅੱਗੇ ਜਨਾਬ ਭੱਜ ਨਾ ਜਾਏ ਅੱਗੇ ਜਨਾਬ ਟਰਾਕੇ ਦੋ ਕਾਰ ਵਾਲਾ ਉੱਥੇ ਦੇਖਣ ਲੱਗਿਆ ਮੈਂ ਸਿੱਧਾ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਮੈਂ ਥੱਪੜੀ ਮਾਰ ਕੇ ਮੁੜਿਆ ਅੱਗੋਂ ਜਹਾਜ਼ ਆਇਆ ਜਨਾਬ अच्छा ਤੇ ਜਹਾਜ਼ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਤੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਨਾ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਦੀ ਲੰਘ ਗਿਆ ना तो को तुझे बात पाई ना ਲਾਉ ਨਾ ਚੱਲਦਾ ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਇਸੇ ਜਿੱਤ ਗਿਆ ਜੱਟਾਂ ਦੀ ਜਿੱਤ ਰਾਏ ਹੁਣ ਬਸ ਉਹ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਥੱਲੇ ਵੀ ਕੋਈ ਜਹਾਜ਼ अच्छा जी दोस्तों हंडी जो है कि बहुत ज़बरदस्त तैयार हुई है ते चेक करें जी वाइट चिकन कढ़ाई जनाब तैयार की है ठीक है ये देखें ज़बरदस्त तो अभी जो है कि रोटियां लेने जा रहा है लड़का ठीक है अभी लेके आता है तो फिर चेक करते हैं कैसी बनी है फिर जायका टेस्ट करके आपको बताएंगे ਇੱਕ ਤਾਂ ਨਾ ਬਣਾਇਆ ਚਟਾ ਜਾ वाइट है ना वाइट वाइट कढ़ाई बनाई है कटी मजा आ गया हाँ जी चाचा जी दसो बेहतरीन बनी है ਇਹ ਵਾਂਗ बेहतरीन जो दूसरी ठीक है या ये ठीक है ਇਹ बेहतरीन हाँ भाई ਦੂਜੀ ਮਤ ਚੋਖੀ ਬੈਠਾ तो लो जी है वाइट कढ़ाई पास हो गई है ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਭਰਾ ਦੇਖ ਰਹੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਫਰਕ ਹੈ ਹਾਂਡੀ ਬਣਾਉਣੇ ਦਾ ਉਹ ਜਨਾਬ ਜ਼ਰੂਰ ਟਰਾਈ ਕਰਨ ਚੈੱਕ ਕਰਨ बनान फिर दसना है कैसी बनी ठीक है ओके। अच्छा जी अभी जो है कि खाना शाना खा लिया है सबको जल्दी थी किसी ने इधर जाना है किसी ने इधर जाना है खाना शाना खा के निकल गए हैं तो अभी जो है कि उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी तो आपने लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी करना है और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करना है। तो अगले नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह होगी मुलाकात। अपने भाई को दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।